Hello everyone, my name is Ravindra Kumar. This is your beautiful channel GSC Technical. So today we'll discuss next part of the stage of combustion. So we have discussed today the stage of combustion in CI engine. तो हम बात करेंगे बच्चों CI इंजन की बात करेंगे स्टेज ऑफ कंबशन के, और वहाँ पर देखेंगे कितने आपके वेरिएबल है और कैसे आपके पास नॉकिंग वगैरह जनरेट होती है, और नॉकिंग का जो आपके पास डिफरेंट टाइप का वेरिएबल है उस पर नॉकिंग का क्या इफेक्ट आता है। ठीक है, और यहाँ से क्वेश्चन आपको बनने को मिलेंगे, हर जगह देखोगे, हर एग्जाम में आपसे क्वेश्चन, एक दो क्वेश्चन आपके पास एग्जाम में रहेंगे ही रहेंगे। चलिए, तो स्टेजेस आप एसआई इंजन में देखा था, वहाँ पर 3 आपके पास स्टेज थे, पर यहाँ पर सीआई इंजन की बात करेंगे, डीजल इंजन की बात करेंगे, किसकी बात करेंगे, डीजल इंजन की बात करेंगे। डीजल इंजन की बात करेंगे तो यहाँ पे कितने स्टेज आएंगे, 4 स्टेज आएंगे। कितने स्टेज आएंगे, 4। पहला जो स्टेज होगा डिले पीरियड होगा। क्या होगा, डिले पीरियड। वहां पे क्या था, इग्निशन लैग था, यानी इग्निशन डिले था वहां पर यहाँ पे क्या है, इग्निशन डिले था वहां पर, अब क्या है, इग्निशन, यहाँ पर डिले पीरियड आएगा। क्या आएगा, डिले पीरियड। सेकेंड, रैपिड और अनबर्न कार्बन। ठीक है, तो रैपिड और अनबर्न कार्बन यहाँ पे होगा। थर्ड जो होगा कंट्रोल कंबशन। क्या होगा, कंट्रोल्ड कंबशन। और फोर्थ होगा आफ्टर बर्निंग। क्या होगा, आफ्टर बर्निंग। ये रही आपके पास 4 स्टेजेस, जिसपे क्या होगा, टोटल आपके पास कंबशन स्टार्ट होगा। तो ये सीआई इंजन की बात करेंगे, किसकी बात कर रहे हैं, सीआई इंजन का नाम है डीजल इंजन। ठीक है, डीजल। तो स्टेज ऑफ कंबशन में ये डिले पीरियड, रैपिड या अनबर्न कार्बन, और कंट्रोल्ड कंबशन आफ्टर बर्निंग। ठीक है, तो ये देख रहे फिगर, ये है आपके पास सीआई इंजन का स्टेजेस। यहाँ पे है सीआई इंजन की बात कर रहे हैं, तो ये सीआई इंजन है। ठीक है, और इसमें सभी 4 स्टेज आपके पास यहाँ पर दिखाए गए हैं। पहला स्टेज बच्चों क्या है, ये फर्स्ट स्टेज ये है। सेकेंड बच्चों यहाँ पे है, और थर्ड यहाँ पर है, और फोर्थ बच्चों यहाँ पर है। ठीक है, देखिए यहाँ से ये क्रैंक एंगल और किसके बीच में होता है, प्रेशर के बीच में होता है। बोलो, कंबशन किसके बीच में होता है, क्रैंक एंगल और प्रेशर के बीच में। क्रैंक एंगल की बात करें 20 डिग्री। यहाँ पे देखो आपके पास फर्स्ट स्टेज इसे बोलेंगे, यहाँ पे होती है इंजेक्शन स्टार्ट। अब बात करेंगे सिंपल सर कैसे वर्क करता है सीआई इंजन। हमने बताया था कोई भी आपके पास बच्चों क्या है, सिलेंडर है, और सिलेंडर क्या है, ऐसे है ये, और यहाँ पे सिलेंडर है, और इसमें क्या है, पिस्टन है। क्या ये पिस्टन है, और पिस्टन मूव कर रही है के अंदर क्रैंक सॉफ्टवेयर। यहाँ पे क्या होता था, अब डीजल इंजन में बच्चों पोर्ट नहीं होते, क्या मिलते, जो आपके वॉल्व होते थे, अब वहाँ पोर्ट यूज करेंगे। क्या यूज करेंगे, पोर्ट। और यहाँ पे एक होता था इंजेक्टर। क्या होता था यहाँ पर, इंजेक्टर, इंजेक्टर। ठीक है, पहले वाले पोर्ट से आके आता है, यहाँ से एग्जॉस्ट निकलता था बच्चों। पहले पोर्ट से क्या निकालते थे, कंप्रेस एयर, एयर अंदर आता था। कहाँ से आता था, ये एयर, बोलो, एयर अंदर आता था। और एयर जैसे अंदर आएगा और एयर पिस्टन ऊपर जाएगा तो एयर कंप्रेस हो जाएगा। एयर जैसे कंप्रेस हो जाएगा, यहीं से क्या आएगा, डीजल छोड़ देंगे, इंजेक्ट करा देंगे स्प्रे फॉर्म में। ठीक है, अब एयर और फ्यूल मिक्स हो जाएगा, तो क्या हो जाएगा, अब हाई प्रेशर टेम्परेचर पर वो इग्नाइट हो जाएगा। बोलो, ऐसे प्रोसेस को बोलेंगे सीआई इंजन। तो यहाँ पर देखो क्या हुआ था, हाँ, तो इंजेक्शन स्टार्ट होगा यहाँ पर, जैसे इंजेक्शन आपके फ्यूल ड्रॉप करेगा किसमें, कंप्रेस एयर में, और उसके बाद कुछ टाइम लगेगा कंबशन इंजन में। इसको बोलेंगे क्या, डिले पीरियड। क्या बोलेंगे, ए बी जो है इसे बोलेंगे डिले पीरियड। क्या बोलेंगे, डिले पीरियड। आपने क्या किया, ये कंप्रेस एयर में फ्यूल को ड्रॉप कर दिया, और जैसे फ्यूल को ड्रॉप किया भाई, वो तो क्या है, कुछ तो टाइम लेगा, हो सब कितना टाइम लगा, 0.001 सेकेंड, मतलब 0.1 सेकेंड, 0.01 सेकेंड से भी कम समय लगेगा बर्न होने में, स्टार्ट कंबशन होने में। ये जो टाइम है उसे बोलेंगे डिले पीरियड। क्या हो गया, डिले पीरियड। फ्यूल ऑटो यानी इग्निशन स्टार्ट कर दिया, लेकिन अभी तक फ्यूल बर्न नहीं हुआ, बर्न नहीं हुआ, बर्न हो जाएगा कुछ देर बाद, कितना टाइम लगेगा उसे बोलेंगे डिले पीरियड। यहाँ पे जाएगा स्टार्ट कंबशन एट पॉइंट बी, पर कंबशन स्टार्ट हो जाएगा। उसके बाद यहाँ पर हो जाएगा कंबशन स्टार्ट होने के बाद अनबर्न कार्बन कुछ यहाँ पर पोजीशन होगा, जो रैपिड कंट्रोल होगा उसको बहुत तेज होगा, यहाँ से बढ़ेगा, ज़्यादा प्रेशर बढ़ेगा, कंट्रोल करेगा, धीमे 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 ड्रॉप करेगा। उसके बाद आफ्टर बर्निंग धीमे
बोलो, ये 4 प्रोसेस हैं आपके पास, यहाँ से मैच कर लो। ठीक है, डिले पीरियड, रैपिड आयरन कंट्रोल, कंट्रोल कंबशन आफ्टर बर्निंग यहाँ पे है। ठीक है, तो यहाँ पे डिले पीरियड की बात करेंगे, इसमें 2 टाइप का होता है। डिले पीरियड बच्चों कितने टाइप के होते हैं? 2 टाइप का होता है, एक फिजिकल डिले होता है, केमिकल डिले होता है। ठीक है, डिले पीरियड की बात करेंगे, ये सब बच्चों क्या आएगा, जैसे आप एसएससी मेंस देंगे ना, जब एसएससी मेंस की बात करेंगे तो वहाँ पे पूछा जाता है स्टेप राइट द ऑल स्टेजेज ऑफ कंबशन इंजन, तो आपको अच्छा फिगर बनानी पड़ेगी कि स्टेज को डिस्क्राइब करना पड़ेगा। तो ये सब पार्ट आपके थ्योरेटिकल पार्ट होते हैं, पर हमें क्या है, चाहिए को पढ़ना पड़ेगा, क्योंकि आपको वर्ड यूज हो रहा है डिले पीरियड। तो डिले पीरियड बच्चों को पता होना चाहिए कि डिले पीरियड किस में आ रहा है, ये सीआई इंजन में आ रहा है। इग्निशन लैग किस में आता था, इग्निशन पीरियड किस में आता था, डिले पीरियड। इग्निशन कितने में आता था, अच्छा एसआई में आता था। ये सब वर्ड कब याद होंगे, जब आप हम एक बार फिगर को चीजों को लेकर समझेंगे। ठीक है, डिले पीरियड की बात करेंगे, यहाँ पे 2 तरीके के मिलेंगे। पहला जो मिलेगा बच्चों यहाँ से, एक तो मिलेगा फिजिकल, एक तो होगा फिजिकल डिले, और दूसरा मिलेगा आपके पास केमिकल डिले। क्या मिलेगा? केमिकल डिले। एक तो फिजिकल डिले मिलेगा, एक केमिकल डिले मिलेगा। ओके, एक फिजिकल डिले मिलेगा, एक केमिकल डिले। तो फिजिकल डिले का टाइम बिटवीन स्टार्ट इंजेक्शन एंड अटेन द रिएक्शन। ये जो होता है बच्चों टाइम बिटवीन इंजेक्शन, जब फ्यूल इंजेक्ट करेंगे, टाइम बिटवीन इंजेक्शन एंड अटेन रिएक्शन, यानी केमिकल रिएक्शन जब स्टार्ट होने वाला और इंजेक्शन टाइम के बीच का गैप बोलेंगे फिजिकल डिले। ठीक है, अटेन रिएक्शन, यहाँ पे लिख लो केमिकल रिएक्शन, अटेन रिएक्शन या केमिकल रिएक्शन। आइए केमिकल डिले में, जब केमिकल रिएक्शन स्टार्ट होगा लेकिन उसमें भी कुछ डिले होगा, वो डिले को बोलेंगे केमिकल डिले। कैसा डिले होता है, देखो यहाँ पर फ्यूल एटमॉइज्ड वेपराइज्ड, फ्यूल एटमाइज्ड वेपराइज्ड, फ्यूल एटमाइज्ड वेपराइज्ड and mixed with एयर। ठीक है, तो फ्यूल बच्चों जब स्टार्ट होगा तो उसको भी एटमाइज करने में लगेगा, एटमाइज करने के बाद उसको फ्यूल वेपराइज होगा, तो ऐसे प्रोसेस करने में तब फ्यूल बर्न होगा, तो ऐसे प्रोसेस को बोलेंगे केमिकल डिले। बोलो क्या होगा, केमिकल। जैसे आपने क्या किया, हीरो होंडा वगैरह गाड़ी में क्या किया, पेट्रोल डाल दिया, पेट्रोल डालने के बाद इग्निशन स्टार्ट करेंगे तो पहले फ्यूल वेपराइज होगा, मिक्सचर वेपराइज होने के बाद मिक्सचर करेगा, तो वो जो डिले होगा पीरियड स्टार्ट करने में, ठीक है, एक बार किक मार रहे हो नहीं स्टार्ट हो रहा है, 2 बार किक मार रहे नहीं स्टार्ट कर रहे हो, तीसरी बार है, तो उतना टाइम जितना डिले हो रहा है वो केमिकल डिले हो रहा है। क्या हो रहा है, केमिकल डिले। फिजिकल डिले हो गया कि फ्यूल इंजेक्ट किया आपके पास अटेन, जब तक रिएक्शन स्टार्ट नहीं लेके बीच में फ्यूल इंजेक्ट किया तब तक हो जाएगा फिजिकल डिले। ठीक है, तो डिले पीरियड हमको समझ में आया, ये चीजें हमको कंप्लीट हुआ। ठीक है, चलिए अब आते हैं नॉकिंग इन SICI इंजन। नेक्स्ट हेडिंग है बच्चों नॉकिंग, KNOCKING, नॉकिंग। सेम टू सेम वैसे ही होता है, बस थोड़ा सा फर्क इसमें, बाकी सब कुछ इग्नाइट वही होगा, ये सब कुछ वही होगा, लेकिन इसमें थोड़ा सा क्या है, वो सब चीज़ें कंप्लीट होती है बच्चों। क्या सिंपल याद है, मैंने SI इंजन में नॉकिंग पढ़ाया था, तो उसमें क्या होता था, मेन स्पार्क प्लग जनरेट होता था, स्पार्क प्लग बर्न करता था, उसके बाद क्या होता था, ऑटो इग्नाइट होता था। बोलो भाई, स्पार्क प्लग जनरेट किया तो वहां से वेव आपके पास निकला, फिर ये क्या करेगा, नीचे वाला जो अनबर्न होगा वो इग्नाइट करता था, तब प्रेशर कोलाइड करता था। और इस केस में क्या हो जाएगा, अभी क्या हो जाएगा, जो इंजेक्टर से आपके पास होगा ही नहीं, पहले क्या हो जाएगा, पहले ऑटो इग्नाइट हो जाएगा, तब आपके पास वो होगा। दोनों में ये अंतर ये है, मतलब इसमें नॉकिंग बिफोर द कंबशन हो जाता है, कंबशन होने से पहले ही नॉकिंग हो जाता है इसमें SI में। पर SI में क्या था, वो कंबशन यानी कंबशन स्टार्ट होने के बाद नॉकिंग होता था। नहीं समझे,
अरे जैसे कहूँगे, ये देखो ये आपके पास क्या है, यहाँ हाँ स्पार्क प्लग है, और यहाँ पे क्या है, क्या इंजन ले रहा हूँ, क्या ले रहा हूँ, क्या इंजन ले रहा हूँ, ये भी सही है। अब यहाँ स्पार्क जगह क्या होगा, इंजेक्टर होता है, यहाँ पर क्या होता है, इंजेक्टर। ये सी आई इंजन है और एस आई इंजन ये है, यहाँ पे स्पार्क प्लग होता है, दोनों में अंतर होता है, स्पार्क प्लग। अब क्या होता है, पहले यहाँ पे फर्स्ट कौन करेगा इग्नाइट, कंबसन स्टार्ट होगा तो कौन करेगा, ये स्पार्क प्लग जनरेट करेगा, तब ये होगा, ये तो फर्स्ट हुआ। ये सेकंड कब करता था, यहाँ से ये ऑटो इग्नाइट करता था तो यहाँ से प्रेशर जनरेट होता था, सेकंड पॉइंट हो गया। यानी कंबसन होने के बाद क्या है आपके पास, ये इग्नाइट कर रहा था भाई, कंबसन होने के बाद इग्नाइट कर रहा था क्या ऐसा इंजन, बिल्कुल ऐसा इंजन में जब कंबसन स्टार्ट होने के बाद क्या करता था, ये ऑटो इग्नाइट यहाँ पे करता था। पर इसमें क्या होगा, अभी कंबसन इंजन नहीं तब भी वो इग्नाइट कर जाएगा। इसका मतलब अब जो यहाँ पे अनबर्न्ड गैसेस हैं, ये वाला गैसेस, ये फर्स्ट यही क्या करेगा, फर्स्ट यही क्या हो जाएगा, ये ऑटो इग्नाइट कर जाएगा। तो क्या करेगा, ऑटो इग्नाइट कर जाएगा। फिर इसके बाद यहाँ पे क्या होगा, वो इग्नाइट करेगा सेकंड पोजीशन पे, फिर क्या करेगा, वो वापस में आएगा, इससे क्या होगा, दोनों में अंतर ये है, बस समझ में आया चाहिए। इसमें क्या होगा, आफ्टर द, जो नॉकिंग होती थी आफ्टर द कंबसन होता है, लेकिन इसमें क्या होता है, बिफोर द कंबसन हो जाता है सीआईआई में। ये सीआई इंजन का बच्चों यहाँ से है, पहले यहाँ पे होगा ऑटो इग्नाइट, कहाँ होगा, अनबर्न गैसेस जो होगा यहाँ पर, अनबर्न गैसेस, ठीक है, और बर्न गैसेस आपके पास यहाँ पे है। ये पहले ये होगा, फर्स्ट ये होगा तब सेकंड ये होगा, इसमें क्या हो जाएगा, फर्स्ट यही हो जाएगा तब सेकंड आपके पास ऊपर, दोनों में अंतर है, बाकी प्रोसेस वही है, सब कुछ वही प्रोसेस है। वेव आ रही है आपस में, यू टकराया, वाइब्रेट हुआ, जनरेट हुआ, नॉकिंग हुआ, बाकी सब कुछ वही। बढ़े आगे, इसमें लिख लो, स्टेटमेंट लिखो, इफ द डिले पीरियड इज लॉन्ग, इसमें क्या होता है, इफ द डिले पीरियड is long, a large amount fuel will be collected in the combustion chamber before ignition start. Okay, the delay period is long, the large amount of fuel will be collected in combustion chamber before ignition start. The auto ignition of this large amount of fuel, the auto ignition of large amount of fuel may cause, the auto ignition of large amount of fuel may cause, क्या हो जाएगा, high rate of pressure which causes knocking, ठीक है। देखिए एक बात समझिए, कह रहा है अगर डिले पीरियड लंबा है, मतलब अभी डिले पीरियड, फ्यूल इंजेक्ट करा दिया, अभी जल नहीं रहा है, ये डिले पीरियड जैसे जैसे बढ़ता जाएगा तो फ्यूल आपके पास सिलेंडर में कलेक्ट होता जाएगा। बोलो, आपने फ्यूल इंजेक्ट करा दिया लेकिन अभी जला नहीं है, तो फ्यूल कहाँ जाएगा, वो अनबर्न हो जाएगा, तो जैसे इलेक्ट्रिक कलेक्ट होता जाएगा। अगर डिले पीरियड लॉन्ग हो जाएगा तो फ्यूल जाके नीचे कलेक्ट हो जाएगा, और जैसे ही कलेक्ट हो जाएगा, ठीक है, तो वो अनबर्न गैसेस हो जाएंगे। बोलो, अनबर्न गैसेस हो जाएंगे।
बिफोर द इग्निशन स्टार्ट, क्या इग्निशन स्टार्ट होने से पहले ही हो रहा है ये चीजें? बोलो। आपने अभी इग्निशन नहीं हुआ, इंजेक्ट करा दिया फ्यूल, इंजेक्ट जैसे ही कराया तो वो कहाँ चले जाएंगे? पिस्टन के ऊपर, वहीं से फ्यूल पड़ गया वो, और ये अनबर्न गैसेस हो गया। तो अभी क्या हो रहा है, आपने क्या किया, अभी इग्निशन स्टार्ट नहीं है, तो यही जो आपके पास ये हो जाएगा ऑटो इग्निशन हो जाएगा। लार्ज अमाउंट ऑफ फ्यूल में काज हाई रेट ऑफ ऑटो इग्नाइट हो जाएगा। तो क्या हो जाएगा, हाई प्रेशर टेम्परेचर जनरेट करेगा, धीरे धीरे ऊपर जाएगा। ऊपर वाला भी इग्निशन पीरियड जब आएगा तो वो भी करेगा, तो वहाँ से भी वेव आएगी, यू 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 आते करते यहाँ टकराएगी जाएगा। बोलो समझो। तो पहले जो इसमें जो कौन सा हुआ, नीचे वाला जो अनबर्न गैसेस वही ब्लास्ट हुआ, ऊपर नहीं हुआ, नीचे हुआ पहले। अब ये ऊपर गया, फिर उसके बाद इग्निशन पीरियड जैसे ही आएगा वो ऊपर वाला ब्लास्ट होगा, यू जाके अपना टकराएगी। ऐसा इंजन में ऐसा नहीं है, ऐसा इंजन स्पार्क प्लग पहले आपके पास बर्न करता था, फिर अनबर्न गैसेस बर्न करता था, तब आता था। बोलो। इसी को बोलते हैं बच्चों क्या, आपके पास नॉकिंग बिफोर क्या इग्निशन है क्या भाई? बिफोर इग्निशन से नॉकिंग हो जा रहा है क्या? बोलो। नॉकिंग स्टार्ट हो जा रहा है, नॉकिंग स्टार्ट बिफोर द इग्निशन टाइम पीरियड टाइम, याद है? ठीक है, हो गया। तो अब एक कर्व बना लो, दोनों में कंपेयर कर लेते हैं सिंपल सा। चलिए ये आपके पास कर्व ये बना लेते हैं, और एक कर्व ये बनाते हैं। ठीक है, तो यहां से देखेंगे ये बच्चों प्रेशर वर्सेस टीडीसी, वर्सेस। ठीक है, चलिए यहां से सिंपल सा कर्व बना। अब कर्व बनता बनता गया यू, ये एसआई इंजन की बात कर रहे हैं, यहाँ पहुंचा। अब आपके पास इग्निशन स्टार्ट हुआ, अब जाके ये ठीक है, इस पॉइंट जब पहुंचा यहाँ पर, पॉइंट पे बच्चों का एंड ऑफ कंबशन हो रहा है। क्या हो रहा है? एंड ऑफ कंबशन। और यहाँ पे जो है, यहाँ पे फ्यूल पॉइंट था, एंड ऑफ कंबशन है, और इस पॉइंट को बोलते थे हम लोग क्या? इग्निशन पॉइंट। इग्निशन यहाँ स्टार्ट हुआ, और यू जलता गया, कंबशन बंद हो गया, फिर इसके बाद आपके पास नॉकिंग जनरेट हुआ। क्या हुआ? नॉकिंग जनरेट। फिर यहाँ पे क्या हो जाएगा? नॉकिंग। ये एसआई इंजन का किस्सा है। क्या इंजन का देख लेते हैं। कर्व यू रहा आपके पास, गया यू कर्व आपके पास, चलिए यहाँ पे देखेंगे, ये पॉइंट आपको पता है कौन सा पॉइंट है? स्टार्ट ऑफ इग्निशन, स्टार्ट ऑफ इग्निशन। और ये पॉइंट होता था आपके पास ये स्टार्ट ऑफ कंबशन, स्टार्ट ऑफ कंबशन, स्टार्ट ऑफ कंबशन। और यहाँ पे है आपके पास एंड ऑफ कंबशन, ऑफ कंबशन। ठीक है, ये सीआई इंजन है। क्या ये सीआई इंजन है? और यहीं से नॉकिंग इसका स्टार्ट हो जाएगा।
सीआई इंजन है, एसआई। एसआई इंजन में देखोगे जो नॉकिंग हो रहा है, एंड ऑफ कंबशन हो रहा है। बोलो, कंबशन स्टार्ट एंड हो गया, उसके बाद नॉकिंग हो रहा है। इसमें हो रहा है बिफोर द एंड ऑफ कंबशन से ही आपके पास हो जा रहा है नॉकिंग। एंड ऑफ कंबशन से पहले नॉकिंग हो रहा है, वो एंड ऑफ कंबशन के बाद नॉकिंग हो रहा है एसआई इंजन में। इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ये बराबर एग्जाम में आता रहता है। ठीक है, नॉकिंग होता है, ये एंड ऑफ कंबशन होता है एसआई इंजन में, और बिफोर कंबशन ऑफ कंबशन में आता है एसआई इंजन में। ठीक है, दोनों में अंतर लिख लेते हैं, एसआई इंजन और एसआई इंजन में। एसआई इंजन नॉकिंग की बात करें हम लोग, एसआई इंजन तो नॉकिंग इन एसआई इंजन। नॉकिंग, नॉकिंग किसकी बात करें, एसआई की बात करें, किसकी करें, एसआई इंजन। और यहाँ पे हो जाएगा नॉकिंग एसआई इंजन, और ये क्या हो जाएगा, नॉकिंग सीआई इंजन। आपका एग्जाम में याद रहे कि चीज क्या हो रही है, भटकना ना पड़े आपको। तो हमें अंतर देख लेते हैं, क्या क्या अंतर है। आइए इसमें पढ़ते हैं। एसआई में चलते हैं। नॉकिंग अकर इन एसआई इंजन एंड ऑफ कंबशन, एंड ऑफ कंबशन आपके पास बंद हो जाएगा, तब नॉकिंग। ठीक है, देखो, नॉकिंग अकर इन सीआई इंजन बिफोर द कंबशन। ठीक है, बिफोर द कंबशन या बिगिनिंग द कंबशन, कुछ भी आ सकता है यहाँ पे लिखना। नेक्स्ट पॉइंट, रेट ऑफ प्रेशर, रेट ऑफ प्रेशर, रेट ऑफ प्रेशर पी राइज वेरी हाई ड्यू टू होमोजीनियस मिक्सचर। तो आपसे पूछेगा होमोजेनियस मिक्सचर कहाँ बनता है, तो बोलेंगे एसआई इंजन में। अगर हेट्रोजीनियस की बात करेंगे तो कहाँ बनेगा, सीआई इंजन में। यहाँ पर लिखो रेट ऑफ प्रेशर, रेट ऑफ प्रेशर, राइज इज लेस, राइज इज लेस, राइज इज लेस ड्यू टू, ड्यू टू हेट्रोजीनियस मिक्सचर। ठीक है, तो रेट ऑफ अगर प्रेशर राइज इसमें लो हो रहा है, क्यों हो रहा है, हेट्रोजीनियस मिक्सचर बन रहा है, इंपॉर्टेंट पॉइंट है। और इसमें कैसा बन रहा है, होमोजीनियस, सही में होमोजीनियस मिक्सचर बन रहा है, इसमें हेट्रोजीनियस। तो लिखो नॉकिंग अकर, नॉकिंग अकर ड्यू टू, ड्यू टू शॉर्ट, शॉर्ट ignition lag, ignition
लैग या डिले पीरियड कर सकते हो, बात एक ही है, पीरियड। ठीक है, तो लिखो नॉकिंग अकर knocking occur knocking occur due to long delay period, due to long delay period। और पॉइंट लिख लो इसमें, knocking is the distinguishable knocking is easily distinguishable। knocking is not easily okay, knocking is easily distinguishable, knocking is not easily distinguishable। इतने आपके प्रोसेस है, ध्यान से देखो एक बार। देखिए एसआई इंजन में जो होता है, इंड ऑफ कंबशन में आपके पास नॉकिंग स्टार्ट होता है, सीआई इंजन में पहले हो जाता है, बिफोर द कंबशन होता है। प्रेशर राइज करेगा, लेकिन इसमें होमोजेनियस मिक्सचर के कारण प्रेशर राइज कर रहा है लेकिन कम कर रहा है, लेकिन क्यों? इसमें हेट्रोजीनियस मिक्सचर बन रहा है। बोलो, नॉकिंग अकर ड्यू टू शॉर्ट इग्निशन लैग या डिले पीरियड। जो इग्निशन लैग आता था पहले एसआई इंजन में हम लोग पढ़े थे 3 स्टेज, पहला था इग्निशन लैग या डिले पीरियड। ये जितना कम होगा उतना ज़्यादा नॉकिंग होगा। बोलो, ये जितना कम होगा इग्निशन लैग उतना ज़्यादा नॉकिंग होगा। और इसमें उल्टा होता है, डिले पीरियड जितना आपके पास ज़्यादा होगा उतना ही आपके पास क्या होगा? नॉकिंग पीरियड होगा। ठीक है, नॉकिंग इजीली डिस्ट्रीब्यूट, मतलब इसे क्या करता है, नॉकिंग को तुरंत हटाया जा सकता है। मतलब कि आप आसानी से कुछ मॉडिफाई करके हटा सकते हो, गायब कर सकते हो नॉकिंग सीआई इंजन में। पर सीआई इंजन में क्या होता है, एक बार नॉकिंग हो गया तो जल्दी आपके पास हटेगा नहीं। वो कैसे भी आपके रिमूव करना चाहोगे वो नहीं होगा, कहीं ना कहीं नॉकिंग हमेशा आपको देखने को मिलेगा। तो सीआई इंजन में थोड़ा सा प्रॉब्लम होती है, क्योंकि एक बार नॉकिंग स्टार्ट हो गया तो वो बहुत इजीली डिस्ट्रीब्यूटेबल नहीं है और उसमें आसानी से हम हटा सकते हैं। ठीक है, तो ये क्या डिफरेंशिएशन हो गया दोनों में। नॉकिंग की बात करेंगे एसआई इंजन सीआई इंजन में, दोनों बहुत आते हैं क्वेश्चन, याद रखना। क्वेश्चन यहाँ से बहुत आता है, यहाँ से क्वेश्चन, ये वाला पॉइंट बहुत बार क्वेश्चन पूछा गया है कि कौन सा एसआई इंजन में कैसा मिक्सचर होता है। वो लोग होमोजीनियस होता है, सीआई में हेट्रोजीनियस होता है। ठीक है, और क्यों होता है ये डबल इंपॉर्टेंट यहाँ से है, क्यों होता है नॉकिंग होता है? क्योंकि इसमें जो शॉर्ट डिले पीरियड होता है इसी वजह से नॉकिंग होता है। इसमें लॉकिंग तभी होता है जब लॉन्ग डिले पीरियड होता है। इसी पॉइंट को उठाएंगे और हम डिस्कस करेंगे सभी पैरामीटर, यानी ये पॉइंट बहुत ही इंपॉर्टेंट बन जाएगा। इसका मतलब बच्चों क्या हुआ, नॉकिंग बेसिस, इसमें देखो नॉकिंग प्रोपोर्शनल किसके हो जाएगा? डिले पीरियड का। बोलो, उतना ज़्यादा नॉकिंग उतना ज़्यादा डिले पीरियड उतना ज़्यादा नॉकिंग। इसका मतलब ये तो क्या हो गया, नॉकिंग डिले पीरियड कैसा हो गया? प्रोपोर्शनलिटी हो गया। समझ में आया? देखो, नॉकिंग इज अकर ड्यू टू लॉन्ग पीरियड, मतलब लॉन्ग पीरियड होगा तो नॉकिंग होगा, ज़्यादा ज़्यादा ये चीज़ें मिलेंगी तो ज़्यादा ज़्यादा ये मिलेगा। ये कैसा हो जाएगा? प्रोपोर्शनलिटी होगा। पर इसमें देखो, नॉकिंग अकर ड्यू टू शॉर्ट इग्निशन पीरियड, नॉकिंग हो गया ये शॉर्ट हो रहा है, मतलब डिले पीरियड को हम बढ़ा रहे हैं तो नॉकिंग रिड्यूस हो जा रहा है। इसका क्या इन्वर्सली प्रोपोर्शनल हो गया? बोलो, इन दोनों कंसेप्ट यूज करेंगे और इस कंसेप्ट से जितना भी वेरिएबल पूछता क्वेश्चन, और क्वेश्चन आपके पास 101% पूछेगा ही पूछेगा, इस कंसेप्ट को क्लियर करेंगे। तो आपको जब भी ध्यान रहे क्वेश्चन में कि नॉकिंग की बात करेंगे सीआई इंजन में, डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है किससे? डिले पीरियड से।
एसआई इंजन में आएंगे तो नॉकिंग इनवर्सली प्रोपोर्शनल टू डिले पीरियड या इग्निशन लैग की होगा। ये हम याद करेंगे। बोलो यहाँ से आए, एक पॉइंट याद रखना दोनों में अंतर, ठीक है। यहीं से स्टार्ट करेंगे दोनों का, दोनों कंपेरिजन। सीआई इंजन में क्या हो जाएगा, नॉकिंग जो होगा, नॉकिंग होगा प्रोपोर्शनल होगा किसके, पीरियड के, ठीक है। और एसआई की बात करेंगे तो एसआई इंजन में जो नॉकिंग होगा वो हो जाएगा नॉकिंग एसआई इंजन, ये नॉकिंग होगा यहाँ पर इनवर्सली प्रोपोर्शनल लैग के, क्या हो जाएगा, लैग या पीरियड, ये कह सकते हैं दोनों में ऐसे। तो अब समझ में आया, डिले पीरियड बढ़ाएंगे नॉकिंग बढ़ता जाएगा किसमें, सीआई में। डिले पीरियड बढ़ाएंगे तो नॉकिंग घटता जाएगा किसमें, एसआई इंजन में। ये दिमाग में घुसता रह चाहिए, बस ये चीज़ें आपको पकड़ लिए, क्वेश्चन कभी भी गलत नहीं होने वाला है आपका। बोलो, बात समझ में आया। दोनों का फॉर्मूला समझ में आया। नॉकिंग की बात करें यहाँ पर, दोनों में समझ में आया नॉकिंग किसके प्रोपोर्शनल है, किसके इनवर्सली प्रोपोर्शनल है। यहाँ से दोनों में एसआई सीआई में दोनों में अंतर पता चल गया हमको। चलिए आगे बढ़े। चलिए सीआई की बात करेंगे, उसके बाद एसआई का अपने आप सीख जाएंगे। सीआई, नॉकिंग इन सीआई, ठीक है। तो वेरिएबल वर्सेस नॉकिंग इन सीआई इंजन, ठीक है। तो अब वेरिएबल जो भी मिलेंगे नॉकिंग सीआई इंजन के साथ देखेंगे कैसे वेरिएबल के साथ क्या होगा और कैसे हो जाएगा। तो चलिए, आपके पास दो तीन बस फार्मूले हैं, ये पढ़ना है, एक बार दो बार पढ़ेंगे तो आएंगे। हमें पता है कि ऑल वेरिएबल, जितने भी वेरिएबल मिलेंगे, ऑल वेरिएबल, जो भी वेरिएबल मिलेगा, जितना भी वेरिएबल मिलेंगे, ऑल वेरिएबल, ठीक है। अगर अगर इंक्रीज करेंगे, क्या करेंगे, इंक्रीज करेंगे या रिड्यूस करेंगे, जैसे करें, या कह सकते हैं, चलो इसको बता, इसको हटाओ, ये इनवर्सली प्रोपोर्शनल होता है, किसको हो जाएगा, इनवर्सली प्रोपोर्शनल हो जाएगा, ये हो जाएगा डिले पीरियड किसका, तो जी ये तो 1 डिले पीरियड। अब बताओ, अगर ऑल वेरिएबल इंक्रीज कर दूंगा, डिले पीरियड क्या होना चाहिए, डिक्रीज, आया ना। ये इंक्रीज करेगा तो ये क्या करेगा, या डिले पीरियड प्रोपोर्शनल किसके है, नॉकिंग के, अरे हाँ यार, तो क्या है, प्रोपोर्शनल किसके हैं, 1 डिले पीरियड प्रोपोर्शनल है, इसका जहां डिले पीरियड होगा वहां नॉकिंग आ जाएगा। इसका मतलब जितने वेरिएबल इंक्रीज करोगे नॉकिंग क्या हो जाएगा, नॉकिंग क्या हो जाएगा, तो नॉकिंग क्या हो जाएगा, हो जाएगा। और ये तीनों अगर आप पकड़ लिए तो कोई क्वेश्चन गलत नहीं होगा। कुछ क्वेश्चन एक्सेप्शन है, उसे हम बाद में रखेंगे, ठीक है। चलिए, एक्सेप्शन क्या होता है वो लिख लेते हैं। एक्सेप्शन इसको फॉलो नहीं करेगा, उसको आपको याद रखना होगा। भाई इतनी मेहनत करनी पड़ेगी एग्जाम में नंबर लाने के लिए, ठीक है। एक होता है इंजन स्पीड, जो इस फार्मूले को वैलिड नहीं करता हुआ, क्या करता है, ये वैलिड नहीं करता है, इंजन स्पीड, तो याद रखना है। दूसरा बच्चों क्या है, इंजन स्पीड हो गया। दूसरा है आपके पास इग्निशन, सेल्फ इग्निशन, क्या है, सेल्फ इग्निशन, सेल्फ इग्निशन। और क्या है नेक्स्ट, नेक्स्ट है कूलेंट टेम्परेचर, कूलेंट, कूलेंट
और नेक्स्ट है एक और, 4 ही तो है, ठीक है 3। ये चीजें क्या हो जाएंगी, ये वेरी नहीं करेगा फॉर्मूला, बाकी सभी चीजें वेरी करेगी। समझ में आया? बाकी सभी चीजें क्या करेंगी, इस पे वैलिड होगा लेकिन ये नहीं होगा। क्या मतलब सर इसको कैसे करेंगे, ये क्वेश्चन आएगा। इसको ऐसे फॉर्म में मतलब डायरेक्टली बोल दो, इसका उल्टा हो जाएगा। मतलब मैं वेरिएबल बढ़ाऊंगा तो नॉकिंग डिक्रीज करना चाहिए, तो अब क्या हो जाएगा इस केस में, नॉकिंग डिक्रीज कर जाएगा। बोलो, मतलब इसको फॉलो नहीं करेगा तो इसका अपोजिट फॉलो करेगा। तब बोलो, अरे मैं इंजन स्पीड बढ़ा दूंगा तो नॉकिंग क्या होना चाहिए, डिक्रीज होना चाहिए, लेकिन एक्सेप्शन है तो नॉकिंग क्या होना चाहिए, डिक्रीज होना चाहिए। सेल्फ इग्निशन बढ़ाएंगे, बोलो डिक्रीज करेंगे तो नॉकिंग क्या होना चाहिए, यार ये डिक्रीज करेगा तभी नहीं ऊपर वाला बढ़ेगा, लेकिन ये क्या एक्सेप्शन है तो क्या हो जाएगा, कर जाएगा। कूलेंट टेम्परेचर इंक्रीज करेंगे तो नॉकिंग डिक्रीज करना चाहिए, लेकिन क्या एक्सेप्शन, क्या हो जाएगा ये। अब बाकी कुछ भी वेरिएबल लेंगे, इंक्रीज करेंगे तो नॉकिंग डिक्रीज हो जाएगा। बोलो, ये तीनों चीजें, इंजन स्पीड, सेल्फ इग्निशन और कूलेंट टेम्परेचर दिमाग में ध्यान रहे। एक पॉइंट और आएगा तो लिखवा देंगे वो भी एक्सेप्शन, लेकिन और भी जो चीजें हैं इस पे काम करेगा। चलिए काफी एग्जाम्पल लेते हैं, आपको समझते हैं चीजों को लेकर कैसे कर देंगे। ठीक है, अगर डिले पीरियड लंबा होगा तो नॉकिंग क्या हो जाएगा भाई, डिले पीरियड का प्रोपोर्शनल है क्या नॉकिंग के, अगर ये इंक्रीज करेगा तो ये भी कर जाएगा। बोलो, डिले पीरियड ये है, डिले पीरियड इनको इंक्रीज कर दूंगा, ये देखो ना यहाँ से देखो, डिले पीरियड इंक्रीज करोगे तो नॉकिंग क्या हो जाएगा, ये इंजन की बात हो रही है। बोलो, ये वाला भी क्यों भूल जा रही है, ये भी तो चलिए सीआई इंजन की बात करेंगे, कुछ वर्ड है और निकालेंगे। ये वर्ड में देखते हैं क्या क्या है। अब बताइए क्या पड़ेगा, इफेक्ट फार्मूला आपके साथ है, लॉन्ग डिले पीरियड, अगर डिले पीरियड को बड़ा कर दूं नॉकिंग क्या हो जाएगा, नॉकिंग क्या हो जाएगा, इंक्रीज या डिक्रीज। भाई नॉकिंग पीरियड किससे है, लॉन्ग डिले पीरियड नॉकिंग के बराबर है क्या, प्रोपोर्शनल है, क्या हो जाएगा। चलिए बाकी सभी वेरिएबल आते जाएंगे आके। अब लॉन्ग लो वोलेटिलिटी, लो हाई, लो मतलब हाई मतलब इंक्रीज करेगा, लो मतलब डिक्रीज करेगा, याद रखना। लो वोलेटिलिटी ऑफ फ्लूइड, वोलेटिलिटी ऑफ फ्लूइड, ये एक्सेप्शन तो नहीं है ना, नहीं है। अगर ये क्या है, ये वेरिएबल है, बोलो वेरिएबल डिक्रीज कर रहा है तो नॉकिंग क्या हो जाएगा, क्या हो जाएगा, बस अब पकड़ लिया, बस इससे कोई भी क्वेश्चन आए कर लेंगे आप। क्या है, लो सेल्फ इग्निशन, क्या सेल्फ इग्निशन है क्या, सेल्फ इग्निशन क्या यह एक्सेप्शन में आता है क्या, अगर कम है तो नॉकिंग क्या होना चाहिए, क्या होना चाहिए, यहाँ इंक्रीज नहीं होगा। आप सोच रहे कम होगा तो ये इंक्रीज करेगा, नहीं एक्सेप्शन है। एक्सेप्शन जो हो गया डायरेक्टली प्रोपोर्शनल नॉकिंग बोल देना, जो भी एक्सेप्शन है डायरेक्टली प्रोपोर्शनल नॉकिंग। अगर एक्सेप्शन की वैल्यू इंक्रीज करेगा तो नॉकिंग इंक्रीज करेगा, एक्सेप्शन की वैल्यू डिक्रीज करेगा तो ये डिक्रीज करेगा। बाकी सभी वेरिएबल फॉलो करेगा ऊपर वाला फॉर्म, लेकिन ये वाला नहीं फॉलो करेगा जो एक्सेप्शन है। बोलो समझ में आया। चलिए हाई कंप्रेशन रेशियो, भाई ये तो एक्सेप्शन नहीं है ना, हाई कंप्रेशन रेशियो तो वेरिएबल हाई हो रहा है आपके पास, नॉकिंग क्या होना चाहिए जी, डिक्रीज कर जाएगा, नॉकिंग क्या हो जाना चाहिए, डिक्रीज कर जाएगा, बिल्कुल सही है, बहुत बार क्वेश्चन आया है। हाई इनटेक प्रेशर एंड टेम्परेचर, हाई इनटेक प्रेशर एंड टेम्परेचर, नॉकिंग क्या कर जाएगा, हाई इनटेक प्रेशर टेम्परेचर क्या एक्सेप्शन है ये है, सुनिए क्या, हाँ एक्सेप्शन है, कूलेंट टेम्परेचर है ना, कूलेंट टेम्परेचर लिख के आएगा, कूलेंट टेम्परेचर यहाँ पे अलग दिया है, हाई टेम्परेचर एंड तो क्या हो जाएगा, हाई वेरिएबल और हाई हो गया तो नॉकिंग क्या होना चाहिए, डिक्रीज होना चाहिए, ठीक है।
दिमाग में फॉर्मूला चलता रहे एकदम। अब बाकी एक्सेप्शन ध्यान में रहे, क्या क्या एक्सेप्शन, 3 ही एक्सेप्शन है, इतना तो याद कर ही सकते हो आप लोग। इंजन स्पीड है, एक सेल्फ इग्निशन है, एक क्या है, कूलेंट टेम्परेचर है। ये सभी चीजें डायरेक्टली प्रोपोर्शनल नॉकिंग हो जाएगा एससीआई इंजन में। बाकी सब क्या है, वो फॉर्मूला चलता रहेगा। वेरिएबल बढ़ाओगे नॉकिंग डिक्रीज हो जाएगा, वेरिएबल कम करोगे तो नॉकिंग इंक्रीज। तो हाई कंबशन, हाई कंबशन चैम्बर वॉल टेम्परेचर, हाई कंबशन चैम्बर वॉल टेम्परेचर, बोलो क्या होगा, नॉकिंग क्या हो जाएगा, डिक्रीज कर जाएगा। नॉकिंग क्या हो जाएगा, डिक्रीज कर जाएगा। आइए लो स्पीड, बोलो लो स्पीड, क्या ये एक्सेप्शन है क्या, तो नॉकिंग क्या कर जाएगा, क्या लो स्पीड है, स्पीड लो हो गया है, क्यों इंक्रीज हो जाएगा भाई, लो स्पीड बच्चों, ये क्या इंजन स्पीड आ गया, बोलो एक्सेप्शन हो गया। अगर हाई करेंगे तो नॉकिंग बढ़ जाएगा, तो ये प्रोपोर्शनल किसके हो जाएगा, नॉकिंग। अरे इसको फॉलो नहीं करेगा ना जी, वेरिएबल बढ़ा रहे हो, अगर इंजन स्पीड बढ़ाते जाएंगे तो ये इसको फॉलो नहीं करेगा, फॉलो क्या करेगा, इसके प्रोपोर्शनल हो जाएगा। हाँ या ना, आप कहेंगे वेरिएबल से अगर इनकी बढ़ाएंगे तो नॉकिंग डिक्रीज होना चाहिए, और एक्सेप्शन में डिक्रीज नहीं होगा तो क्या होगा, इंक्रीज होगा, यानी कि इंजन स्पीड बढ़ा रहे हैं तो इंक्रीज होगा, कम करेंगे तो कम होगा। तो यहाँ पे क्या लिखा था, लो स्पीड, क्या लिखा था, लो स्पीड, तो नॉकिंग क्या हो जाएगा, समझ में आया, एक एक्सेप्शन है। लार्ज सिलेंडर साइज बताओ, नॉकिंग क्या हो जाएगा, लार्ज सिलेंडर साइज, लार्ज सिलेंडर साइज, लार्ज सिलेंडर साइज कितना हो जाएगा, नॉकिंग, तो जी डिक्रीज। भाई वेरिएबल लार्ज हो रहा है ना, यहाँ पे देखो ये इंक्रीज कर गया, सिलेंडर साइज बढ़ गया, वेरिएबल बढ़ गया, तो नॉकिंग क्या हो जाएगा, कम हो जाएगा। यहाँ पे वर्ड पढ़ा करो कि लो है कि हाई है कि लार्ज है कि स्मॉल है, अपने आप बता देगा कि क्या है यहाँ पर है, समझ में आया, नॉकिंग। हाई लोड इंजन, तो हाई लोड इंजन, हाई लोड इंजन, बताओ जी नॉकिंग क्या हो जाएगा, डिक्रीज कर जाएगा, क्या हो जाएगा, डिक्रीज कर जाएगा, बोलो बात समझ में आया। हो गया, आगे बढ़े, C10 नंबर, 10 नंबर पढ़ा दूं मैं, क्या हो जाएगा, नॉकिंग डिक्रीज कर जाएगा, क्या कर जाएगा, डिक्रीज करेगा। इंजेक्शन प्रेशर, इंजेक्शन प्रेशर बढ़ा दूं तो क्या हो जाएगा, इंजेक्शन प्रेशर को मैंने डिक्रीज कर दिया तो नॉकिंग क्या हो जाएगा, जाएगा, ठीक है। इंजेक्शन एडवांस एंगल, इंजेक्शन एडवांस एंगल, चलिए ये बढ़ा दिया तो क्या होगा, क्या हो जाएगा, इंक्रीज, क्या हो जाएगा, एक्सेप्शन लिख लो, और यहाँ पे ये वाला एंगल भी, यहाँ पे जो एक्सेप्शन आएगा, एक और चौथा था, इंजेक्शन एक्सेप्शन एडवांस, एडवांस एंगल, ठीक है, ये भी एक्सेप्शन, 4 एक्सेप्शन याद हो जाएगा। इंजेक्शन एडवांस एंगल, तो अब बताओ क्या हो जाएगा, ये इंक्रीज कर जाएगा, ठीक है। अब ये क्या हो जाएगा, इंक्रीज, अब ये इंक्रीज, बस 4 आपके पास याद होना चाहिए, बस चारों, यही कह रहा था, 4 याद होना चाहिए।
बाकी सब अपने आप खत्म हो जाएगा। ठीक है, इनटेक टेम्परेचर, इनटेक टेम्परेचर कितना हो जाएगा जी? तो फ्यूल टेम्परेचर कितना हो जाएगा? अगर सभी वैल्यू बढ़ा रहा हूँ तो सभी वैल्यू बढ़ रही है, क्या हो जाएगा ये भी क्या हो जाएगा? डिक्रीज हो जाएगा। इनटेक प्रेशर क्या हो जाएगा? इनटेक प्रेशर, इनटेक प्रेशर क्या हो जाएगा? चार ही तो है, बाकी सब क्या इंक्रीज करेंगे डिक्रीज कर जाएगा, डिक्रीज करेंगे तो इंक्रीज कर जाएगा, बस चार को छोड़कर। स्पीड बताओ क्या था? स्पीड इंक्रीज करेंगे तो क्या हो जाएगा? है इंक्रीज जाएगा, ये एक्सेप्शन था। लोड, इंजन लोड बढ़ा देंगे तो क्या हो जाएगा? इंक्रीज कर जाएगा। इंजन साइज हो गया, टाइप ऑफ कंबशन चेंबर, कूलेंट टेम्परेचर, कूलेंट टेम्परेचर को बढ़ा दिया जाए तो क्या हो जाएगा? इंक्रीज कर जाएगा, क्या हो जाएगा? कर जाएगा। सेल्फ इग्निशन, सेल्फ इग्निशन कितना हो जाएगा? ये एक्सेप्शन थे सब। ठीक है, तो ऐसे क्वेश्चन बराबर आते रहते हैं कि पैरामीटर आपके पास इफेक्ट करेगा तो आप बता सकते हैं। ठीक है, बस चार चीज़ें याद रखनी है सीआई इंजन में, और वो चार इंजन अगर बता दो बस वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल, बाकी फार्मूला आपको यहाँ से बता दिया मैंने, सिंपल सा, ये दिमाग में होना चाहिए, अपने आप सही हो जाएगा आपका क्वेश्चन। देखिए आल वेरिएबल जो होगा वो किसके होगा? डिले पीरियड के क्या होगा? इनवर्सली प्रोपोर्शन। क्या डिले पीरियड सीआई इंजन में बराबर होता है? यहाँ से देखो फार्मूला भी देख लो, नॉकिंग प्रोपोर्शनल टू डिले पीरियड, लिख लो नॉकिंग जो था आपके पास प्रोपोर्शनल टू डिले पीरियड, यहाँ डिले पीरियड है तो यहीं बराबर नॉकिंग के बराबर हो जाएगा। तो आपको ये अगर वेरिएबल इंक्रीज करेगा तो नॉकिंग डिक्रीज कर जाएगा, डिले पीरियड इंक्रीज करेगा तो नॉकिंग इंक्रीज कर जाएगा, क्योंकि यहाँ से हमें पता है। बोलो और क्या पता है जी? बस ये चार आपके पास क्या होंगे? एक्सेप्शन है, इनको बस याद रखना है। इंजन स्पीड, सेल्फ इग्निशन, कूलेंट टेम्परेचर, ये इंक्रीज करेगा तो नॉकिंग डिक्रीज नहीं होना चाहिए, क्योंकि वेरिएबल तो बोलता है कि इंक्रीज करेंगे तो डिक्रीज होना चाहिए, पर ये नहीं होगा तो क्या होगा? इंक्रीज है नहीं, अब इसके प्रोपोर्शनल तो बाकी सभी जो भी है आपके लो पूछेगा तो वो इंक्रीज कर जाएगा, हाई रहेगा तो वो डिक्रीज कर जाएगा, यहाँ से बन जाएगा सीआई इंजन में। ठीक है, बाकी ऐसा इंजन का कल डिस्कस करेंगे, और यहीं तक रखते हैं। यहाँ पे जितनी भी प्रैक्टिस है जाके क्वेश्चन प्रैक्टिस करिएगा, वहाँ पे क्वेश्चन कराएंगे आपसे क्या क्या इंक्रीज क्या क्या डिक्रीज हो रहा है। तो थैंक यू सो मच, लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें, बाकी इसमें से जो कुछ और नया मिलेगा वो भी डिस्कस करेंगे। थैंक यू सो मच।